अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कुकिंग डिशेज विद अंजुम। आज हम बना रहे हैं टी टाइम केक। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आपको हमारी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इसके लिए हमें चाहिए 2 कप हम मैदा लेंगे, 4 अंडे लेना है रूम टेम्परेचर पर, 1.5 कप पाउडर शुगर लेंगे, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर, 1 टीस्पून वैनिला पाउडर, येलो फूड कलर, 1 and 1/4 कप हमने बटर लिया है, ये भी हम रूम टेम्परेचर पे लेंगे। पूरे इंग्रेडिएंट्स केक बनाने के लिए आपको रूम टेम्परेचर पे लेना है, आपको इसका ध्यान देना है। अब हम मैदे को और बेकिंग पाउडर को छान लेंगे। इसे हम 3 टाइम छान लेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। अब हम बटर को बीट कर लेंगे। लो स्पीड पे हम 2 मिनट के लिए इसे बीट कर लेना है, हाई स्पीड पे बीट नहीं करना है, आपको उसको ध्यान देना है। अब हम शक्कर को स्मॉल बैचेस में डालते जाएंगे और इसे बीट कर लेंगे जब तक ये मिक्सचर क्रीमी ना हो जाए। मिक्सचर क्रीमी होने के बाद में हम इसके अंदर अंडे डालेंगे। एक एक करके आपको अंडा डालना है। पहले आप अंडों को एक एक करके चेक कर लेंगे, इसके बाद आप एक एक करके अंडा डालेंगे और मीडियम स्पीड पे इसे बीट कर लेंगे। एक साथ आप नहीं डालेंगे, आपको उसका ध्यान देना है। अब हम वैनिला पाउडर डालेंगे, अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें बैटर में। येलो फूड कलर डालेंगे, ये ऑप्शनल है। अब हम फ्लोर और बेकिंग पाउडर डालेंगे जो हमने छान के रखा था। थोड़ा थोड़ा करके स्मॉल बैचेस में से डालते जाएंगे और मिक्स करते रहेंगे। बैटर हमें थिक लग रहा है, इसलिए हमने इसके अंदर 1/4 कप दूध डाला था। दूध भी हमने रूम टेम्परेचर पे लिया था। आप इसकी कंसिस्टेंसी को चेक कर सकते हैं, इस तरह का कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। एक बड़ा पतीला लेंगे, इसके अंदर 1 किलो नमक डालेंगे, स्टैंड रखेंगे और इसे प्री हीट करने के लिए हम आधे घंटे के लिए हाई फ्लेम पे रख देंगे। बेकिंग डिश के लिए हमने बेकिंग टिन लिया है, इसे ग्रीस करके हम इसके अंदर बटर पेपर लगा देंगे। बहुत आसानी से केक बाहर निकल जाएगा बटर पेपर लगाने से। अब इसके अंदर हम एक केक का बैटर डालेंगे। इसे टैप करेंगे ताकि ये बैटर अच्छी तरह से इवनली स्प्रेड हो जाए। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे 1 घंटे के लिए पकने के लिए रख देंगे। इसे फॉइल पेपर से कवर कर देंगे। इसे बेक करने के लिए रखेंगे प्री हीट वेसल में, पतीले में हम इसे रख देंगे। ढककर रखना है। 1 घंटे के बाद आप इसे चेक कर लेंगे। स्कीवर लेके आप चेक करेंगे, अगर स्कीवर क्लीन निकला है इसका मतलब आपका केक तैयार है। आप इसे बाहर निकालेंगे, उसे रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए रखेंगे। छुरी से हम इसके एजेस को लूज कर लेंगे। केक को डीमोल्ड कर लें। इसका बटर पेपर निकालेंगे। अब हम केक काट के बताते हैं आपको ये कितना अच्छा केक बन गया है। आप इसे स्लाइसेस में काट के टी टाइम पे सर्व कर सकते हैं। इसका सॉफ्टनेस चेक करते हैं, देखिए कितना अच्छा केक बन गया है। बिल्कुल सॉफ्ट एंड फ्लफी बना है ये केक। टी टाइम केक तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब